السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. قال الشيخ رحمه الله: النواقض الثالث، من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر. الله سبحانه وتعالى کی توفیق سے آج ہم نواقض اسلام میں سے تیسرا نواقض اللہ کی توفیق سے پڑھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریف اور اللہ سبحانہ وتعالی کا شکر ہے جس نے ہمیں ایسے پرفتن حالات کے اندر اس عظیم نعمت کو پڑھنے اور پڑھانے کا موقع دیا. فللہ الحمد. جتنی ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی تعریف کریں اتنا کم ہے. اور میں کئی دفعہ آپ لوگوں سے یہ چیز کہہ چکا ہوں کہ علم حاصل کرنا ایسے حالات کے اندر یہ بہت بڑی سعادت ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بہت بڑی توفیق ہے. کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو اپنے وقت کو ضائع اور برباد کر رہے ہیں اور علم کی مجلسوں میں شریک ہونا ان پر بھاری ہوتا ہے اور شیطان ان مجلسوں میں انہیں شریک نہیں ہونے دیتا. اس لیے اگر ہمیں توفیق ملتی ہے تو یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. اس سے پہلے دو نواقض ہم پڑھ چکے ہیں. پہلا نواقض تھا الشرک فی عبادت اللہ، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں غیر اللہ کو شریک کرنا. پھر شیخ رحمہ اللہ نے اس کی مثال دی تھی جیسے جو ہے جن کے لیے ذبح کرنا یا جو ہے قبر والوں کے لیے ذبح کرنا یعنی قربانی وغیرہ کرنا. اور جو دوسرا نواقض تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور بندے یعنی بندہ اپنے درمیان اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے درمیان کسی غیر اللہ کو واسطہ بنا کر پکارے، تو یہ چیز بھی جو ہے کیا اسلام سے باہر کرنے والی چیز ہے. آج جو تیسری چیز ہے یہ بھی بہت اہم ہے اور بہت سارے لوگوں کی ایسی سوچ ہے. تو شیخ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرہم او صحح مذہبہم کفر. من لم یکفر، جو کافر نہ کہے یا تکفیر نہ کرے مشرکین کی، او یا شک کرے فی کفرہم ان کے کفر میں، او صحح یا صحیح سمجھے مذہبہم ان کے مذہب کو، کفر، تو یہ کفر ہے. یعنی مشرکین کو کافر نہ کہنا یا ان کے کفر میں شک کرنا یا ان کے مذہب کو صحیح ماننا، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ ساری چیزیں کفر ہیں. شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں وَهَذِهِ الْمَسْأَلَةُ خَطِيرَةٌ جِدَّا، یہ مسئلہ بہت خطرناک ہے. يَقَعُ فِيهَا كَثِيرٌ مِّنَ الْمُنْتَسِبِينَ لِلْإِسْلَامِ، کہ اس مسئلے کے اندر بہت سارے ایسے لوگ جو اپنے آپ کو اسلام کی طرف منسوب کرتے ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں لیکن وہ اس کے اندر مبتلا ہیں، یعنی مشرکین کو کافر نہیں کہتے یا ان کے کفر میں شک کرتے ہیں یا ان کے مذہب کو صحیح مانتے ہیں، ایسے بہت سارے لوگ ہیں. اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ انا والحمدللہ ما عندی شرک، کہ میں الحمدللہ اللہ کے احسان سے میرے نزدیک جو ہے ما عندی شرک، میرے نزدیک شرک نہیں ہے. ولا اشرکت باللہ، اور میں اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرتا. ولیکن الناس لا اکفرہم، لیکن میں ان لوگوں کو کافر نہیں کہوں گا جو لوگ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں غیروں کو شریک کر رہے ہیں یا اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ کفر کر رہے ہیں. تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں
कुफर नहीं करूँगा, मैं उनको काफिर नहीं कहूँगा। तो शेख साले फौजान हफिज़ल्लाह फरमाते हैं कि नकूल लहू अंत मा अरफ्त दीन, हम उससे कहेंगे कि तुमने दीन को समझा ही नहीं, बल्कि तुम पर वाजिब है कि तुम उसको काफिर कहो जिसको अल्लाह सुबहानहू तआला ने काफिर कहा है, तुम उसको काफिर कहो जिसने अल्लाह सुबहानहू तआला का कुफ्र किया है, जिसने अल्लाह सुबहानहू तआला के साथ कुफ्र किया है तुम भी उसको क्या कहो, तुम भी उसको काफिर कहो, और जिसने अल्लाह सुबहानहू तआला की इबादत में किसी और को शरीक किया है तो तुम उसको क्या कहो, काफिर कहो। वे शेख सालिल फौजान हफीज़ुल्लाह ने एक अहम चीज़ जो कुरान करीम के अंदर जिसका जिक्र मौजूद है, अल्लाह सुबहानहू तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से ये बात जो है बयान की है, वो बात क्या है, वो बात ये है कि अल्लाह सुबहानहू तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा जब किया तो आपने कई मौके पर यह जिक्र किया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो गैरुल्लाह को पूजने वाले थे, गैरुल्लाह की इबादत करने वाले थे उनसे भी, और जो गैरुल्लाह की जिस गैरुल्लाह की वो इबादत कर रहे थे उनसे, दोनों से बरात का इज़हार किया। तो शेख सालिल फौज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं कि हम मुसलमानों के लिए ये चीज़ जो है ज़रूरी है कि हम ऐसे लोगों से जो काफिर हैं उन लोगों से बरात का इज़हार करें, उनसे बेदारी का इज़हार करें। जैसा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखें, अल्लाह सुबहान व तआला ने सूरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 26 के अंदर फरमाया, वَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ, और याद करो उस मौके को जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से, अपने बाप से और अपनी कौम से कहा, इन्नी बराउम मिम्मा तअबुदून, मैं उन चीज़ों से बेजार हूँ, मैं उन चीज़ों से बरी और पाक हूँ जिनकी तुम इबादत करते हो, इल्ला लज़ी फ़तरनी फ़इन्नहू सयहदीन, सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 27 है, सिवाय उस ज़ात के जिसने मुझे पैदा किया और वही मुझे हिदायत भी करेगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बरात और बेजारी का इज़हार किया क्यों, क्योंकि मुशरिकीन से और मुशरिकीन के माबूदों से, काफिरों से और काफिरों के माबूदों से बरात का इज़हार करना ये अहले ईमान की अज़ीम सिफ़त है और ये अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अंबिया अलैहिस्सलाम इस चीज़ से बेदारी का और ला तअल्लुक़ी का इज़हार करते थे, जैसा कि अल्लाह सुबहान व तआला ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तअल्लुक़ से क़ुरान करीम में कई मौके पर ये चीज़ जो है बयान की है। तो ये चीज़ कि मैं काफिरों को मुशरिक नहीं कहूँगा या काफिरों को जो मुशरिकीन को काफिर न कहे, तो ऐसा इंसान भी क्या हो जाता है, ऐसा इंसान भी काफिर हो जाता है। फिर शेख साले अल-फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह फरमाते हैं कि औ शक का फ़ी कुफ़्रिहिम, या वो इंसान जो उनके कुफ्र में शक करे, वो कहे कि हाँ, मतलब वो उनको शक हो कि ये काफिर हैं कि नहीं है, तो ये भी क्या, ये भी कुफर है, क्योंकि हक के बाद فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ, हक के बाद सिर्फ गुमराही है। जब हमें पता चल गया कि हक अल्लाह सुबहान व तआला का दीन इस्लाम है, हक तौहीद और ईमान है, तो इसके बाद अभी किसी और चीज़ के बारे में शक करना कि ये बातिल है कि नहीं, ये चीज़ दुरुस्त नहीं है। فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ, हक के बाद जो चीज़ भी है वो गुमराही है, गुमराही के अलावा और कोई चीज़ नहीं। तो अगर हम किसी काफिर या किसी मुशरिक के शिर्क और कुफर में शक करते हैं तो ये भी चीज़ क्या है, ये भी चीज़ कुफर है। औ सहा मज़हबहुम, शेख सालिह फ़ज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं, या उनके मज़हब को सही मानना, हम ये कहें कि यहूद नसारा वगैरह सही हैं, शेख अब्दुलरहमान नासिर अल-बर्राक हफ़िज़ुल्लाह ने इस तअल्लुक़ से बेहतरीन बात कही है, इंशाअल्लाह मैं आपको शेख सालिह फ़ज़ान हफ़िज़ुल्लाह की शरह के बाद वो जो है सुनाता हूँ, आप जो है गौर से सुनिएगा। तो शेख सालिह फ़ज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं कि या उनके मज़हब को सही मानना, वहादही अशद, और ये बहुत ज़्यादा सख्त है और बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है कि हम उनके मज़हब को सही माने,
और ये बहुत बड़ी जहालत और बहुत बड़ी ख़ता और बहुत बड़ी गलती है कि हम ये अकीदा रखें कि उनका मज़हब भी सही है, हमारा मज़हब भी सही है, उनका मज़हब भी सही है। ये चीज़ जो है इंतहाई ख़तरनाक चीज़ है, तो किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है कि किसी दूसरे मज़हब के ताल्लुक से यह अकीदा रखे कि वो मज़हब जो है वो सही है या वो मज़हब ठीक और दुरुस्त है। किसी मुसलमान के लिए ऐसा अकीदा रखना जायज़ नहीं है। शेख सालेह फौज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं कि हम ऐसे लोगों से ये कहेंगे कि तुम्हारा मुसलमान होना और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे होना और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ को लेके आए थे उनमें से एक चीज़ ये भी थी कि मुशरिकीन की तकफीर करना, उनको काफिर कहना और उनसे किताल करना, उनसे जंग करना और उनके माल और उनके खून को जायज़ कहना, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। और बतौर दलील शेख सालेह फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह ने सही बुखारी की हदीस नंबर 2946 हदीस नंबर 2946 2946 जिसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उमीरतु अन उकातिल अन्नास हत्ता यकूलु ला इलाहा इल्लल्लाह कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से किताल करूं यहां तक कि लोग इस बात की गवाही दें, यहां तक कि लोग ये न कहें इला इलाहा इल्लल्लाह ऐ ला मअबूद बिहक इल्लल्लाह कि अल्लाह के अलावा कोई मअबूद बरहक नहीं। और दूसरी एक रवायत है जिसको इमाम अहमद रहमतुल्लाह ने रवायत किया है 5115 पे, और इस रवायत को अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह ने सही उल जामे के अंदर सही कहा है हदीस नंबर 2831 पे 2831। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस जो है असर को, इस चीज़ को जो है सही बुखारी के अंदर हदीस नंबर 2914 से पहले इस चीज़ को सेगाए तमरीज के साथ जिक्र किया है। सेगाए तमरीज मतलब रोविया कीला रिवायत किया गया, कहा गया, ये सेगाए तमरीज है। ये उसूल हदीस का ये एक बाब है, जब हदीस के अंदर मतलब कोई मुहद्दिस ऐसी बात कहे कि रूबिया अव कीला रिवायत किया गया या कहा गया, तो ये सेगाए तमरीज है, यानी इससे कोई बात साबित नहीं होती। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का एक उसूल है कि आप बाब से पहले किसी हदीस को बयान करने से पहले कुछ मुअल्लक रवायतें, तालीकन कुछ रवायत बातें बयान करते हैं सब बगैर सनद के। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने 2914 से पहले इस चीज़ को जिक्र किया है, और वो चीज़ क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बुइस्तु बिस्सैफी हत्ता युअबदल्लाह कि मैं भेजा गया हूँ तलवार के साथ यहाँ तक के लोग अल्लाह की इबादत करें। अब यहाँ इस हदीस की शरह में उलमा कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बयान फरमाना कि मैं भेजा गया हूँ तलवार के साथ यहाँ तक के लोग अल्लाह सुभान व तआला की तौहीद का इकरार करें, अल्लाह की इबादत का इकरार करें, तो अहले इल्म कहते हैं कि इससे मुराद है कि ऐ बिल क़िताल वल जिहाद व खुस्सत बिइसतुहु बिह कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़िताल जंग और जिहाद के ज़रिए से भेजा गया है, और ये चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख़ास इसलिए की गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को अपने साथ ख़ास बुइस्तु बिस्सैफ कि मुझे तलवार के ज़रिए से भेजा गया, इस चीज़ को ख़ास इसलिए किया। अहले इल्म कहते हैं कि वह खुस्सत बिइसतु बिह कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिइसत को इसके साथ ख़ास इसलिए किया गया तलवार के साथ, व इन कान गैरुहु मिन अर-रुसुल बुइसत बिक़िताल अदाई यहाँ तक के दूसरे जो रसूल थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा उनको भी दुश्मनों के साथ जंग करने का हुक्म दिया गया, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सारे रसूलों में से सबसे ज़्यादा जिहाद करने वाले थे, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये चीज़ ख़ास की गई। और दूसरी बात यह है وَذَلِكَ لِأَنَّهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أُرْسِلَ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً और इसलिए भी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रिसालत और बेइज्जत और नबूवत है ये आम है,
पहले के अंबिया और रसूल थे वो किसी ख़ास बस्ती, किसी ख़ास कौम, किसी ख़ास मुल्क की तरफ भेजे जाते थे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी इंसानियत के लिए रसूल बनाकर भेजे गए क़यामत तक के लिए। जैसा कि अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया, उल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, आप कह दीजिए ए लोगो मैं सारे लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रिसालत थी वो आम थी। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहना कि हत्ता युअबद अल्लाह, यहाँ तक कि वो अल्लाह सुबहान व तआला की इबादत करें, इसका माना ये है कि अन्नहु बुईथ बिल जिहादि लिनश्र तौहीदिल्लाह, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया है जिहाद के साथ ताकि आप इसके ज़रिए से अल्लाह की तौहीद को फैलाएं और अल्लाह सुबहान व तआला की इबादत को लोगों के दरमियान जो सही इबादत है तौहीद की, जो तौहीद की, इसको जो है लोगों के दरमियान इस जिहाद के ज़रिए से आम करें ताकि लोग अल्लाह सुबहान व तआला की इबादत में जो गैरों को शरीक कर रहे हैं इससे बच जाएँ। जैसा कि हम जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी क़िताल किया, चाहे वो ग़ज़वा बदर हो या उहद हो या अहज़ाब हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज़ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, इसका मकसद क्या था? इसका मकसद यही था कि लोगों तक अल्लाह की तौहीद पहुँचे, लोगों तक अल्लाह की तौहीद पहुँचे और अल्लाह का दीन गालिब हो। फिर शेख सारे फौजान हफीज़ाउल्लाह ने सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 39 है, सूरतुल अनफाल आयत नंबर 39, जिसके अंदर अल्लाह सुबहान तआला फरमाता है वक़ातिलूहुम, और उनसे क़िताल कीजिए, उनसे जंग कीजिए, हत्ता ला तकून फितना, यहाँ तक के फितना न रहे। और फितने से मुराद उलमा कहते हैं शिर्क, फितनतुन यानी शिर्कुन, कि और तुम उनसे इस हद तक लड़ो कि उनमें अकीदे का फसाद बाकी न रहे, وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, और सारा का सारा दीन, दीन जो है अल्लाह ही का रह जाए, وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, और सारा दीन अल्लाह ही का हो जाए, उस वक्त तक जो है आप उनसे क़िताल कीजिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जिहाद करने का मकसद था वो क्या था? वो अल्लाह की तौहीद था कि लोग अल्लाह सुबहान व तआला की तौहीद का इकरार करें। शेख अब्दुर्रहमान नासिर अल-बर्राक हफीज़ाहुल्लाह फरमाते हैं कि जो शेख मोहम्मद बिन अब्दुआब रहमतुल्लाह ने जो ये तीसरा नवाकिद बयान किया है, इसकी शरह के अंदर आप फरमाते हैं कि शेख फौजा शेख का ये फरमाना कि जो काफिरों को मुशरिक न, मुशरिकों को काफिर न कहे, यानी वो लोग जो अल्लाह के अलावा गैरों की इबादत करते हैं, जो पत्थर और दरख्तों की या मुर्दों की इबादत करते हैं, या गाय की जो लोग इबादत करते हैं, या जो लोग सलीब की इबादत करते हैं जैसे ईसाई लोग, या जो लोग ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की इबादत करते हैं, वो सारे लोग इनसे मुराद हैं। तो जो लोग इन लोगों की इबादत न करें, इन लोगों की तकफीर न करें, किन लोगों की? जो लोग अल्लाह के अलावा गैरों की इबादत करते हैं, बुतों की, दरख्तों की, मुर्दों की, गाय की, सलीब की, ईसा की, मरियम अलैहिस्सलाम की, इसके अलावा उज़ैर की और दीगर जो भी जो है, चाहे वो मलाइका हों, चाहे औलिया हों, चाहे अम्बिया हों, जिनकी भी इबादत करते हैं, तो शेख अब्दुर्रहमान नासिर अल-बर्राक हफ़िज़ाहुल्लाह फरमाते हैं कि जो लोग ऐसे लोगों को काफिर न कहे वो भी काफिर है। जैसे कोई इंसान कहे कि इन्नल यहूद व नसारा अला दीनिन सही, कि यहूद और नसारा सही दीन पर हैं, वहुनाका मिन अत्तवाइफ मन यकूल, और लोगों में से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि इन्न उबादत अलअस्नाम अला हक्किन व अन्न दीनहुम सही, कि बुतों की परस्तिश करने वाले जो हैं वो हक पर हैं, उनका दीन सही है। फमन लम युकफ्फिर मन कफ्फरहु अल्लाह व रसूलह कफर, जो उन लोगों को काफिर न कहे जो अल्लाह और रसूल, अल्लाह और उसके रसूल का कुफ्र करें, तो वो भी क्या है? वो भी काफिर है। फिर शेख रहमतुल्लाह ने जो ये बात कही कि औ शक कफी कुफरीन, या उनके कुफ्र में शक करें, तो शेख अब्दुर्रहमान नासिर बर्राक हफीज़ाहुल्लाह फरमाते हैं लिअन्न शक फिल हक़ का तकदीब, इसलिए कि हक में शक करना ये जुटलाना है। यानी कोई इंसान एक हक बात, वाज़ह बात है, अल्लाह सुबहान व तआला के दीन इस्लाम जो है वो हक है,
هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. अल्लाह सुबहाना व तआला ने आपको आपको भेजा ही दीन हक के साथ है, तो दीन हक में अगर कोई इंसान शक करता है तो ये क्या है, ये तकदीब है, ये जुटलाना है। तो शेख अब्दुर्रहमान नासिर अल बराक हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं لأن الشك في الحق كالتكذيب, इसलिए कि हक में शक करना ये जुटलाना है। यानी कोई इंसान अगर किसी के काफिर होने में शक कर रहा है जबकि ये हक है, और वो शक कर रहा है कि वो काफिर है कि नहीं, तो ये जुटला रहा है, यानी वो ये कह रहा है कि ये काफिर नहीं है। कहीं यकूल, जैसा कि कोई इंसान ये कहे والله لا ندري اليهود والنصارى على حق ام لا, हम ये नहीं कि अल्लाह की कसम हम ये नहीं जानते कि यहूद व नसारा हक पर हैं या नहीं। औ यकूल, या ये कहे कि हर इंसान जो अपने दीन पर अमल कर रहा है वो दीन उसके मुनासिब है, तो ये भी क्या है, ये भी कुफ्र है, ये भी क्या है, कुफ्र है। क्योंकि हक सिर्फ इस्लाम है, इन दीन عند الله الاسلام, अल्लाह के नज़दीक दीन सिर्फ इस्लाम है। और अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया वमन यब, सूरह बकरा के अंदर फरमाया वमन यबतगी गैर الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخرة من الخاسرين, जो दीन इस्लाम के अलावा किसी और दीन को ले आए, فلن يقبل منه, वो उससे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, और वो आखिरत में नुकसान उठाने वाले मुझसे होगा। तो शेख अब्दुर्रहमान नासिर बर्राक हफिज़हुल्लाह ने ये बात बयान फरमाई। और जो ये सूरह आले इमरान वमन यबतगी गैर الاسلام دينا, ये सूरह आले इमरान की आयत है, आयत नंबर 85, आयत नंबर 85, सूरह आले इमरान आयत नंबर 85। फिर शेख अब्दुर्रहमान नासिर बर्राक हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं, और शेख रहमतुल्लाह का ये कहना कि औ सहह मज़हबहुम, या उनके मज़हब को सही मानना। जैसे कोई इंसान कहे कि फ़लाँ लोग सही दीन पर हैं, या ये कि अल्लाह सुबहानहु तआला की तरफ जाने वाले जो रास्ते हैं वो मुख्तलिफ हैं और वो सही हैं, जैसे कोई इंसान कहे कि जैसे मुसलमान सही दीन पर हैं इस तरीके से यहूद व नसारा या फलां लोग भी जो है सही मजहब पर हैं, तो ये चीज़ भी क्या है, ये चीज़ भी कुफर है, ये चीज़ भी बातिल है। क्योंकि जब जब हक वादे हो गया कि जो सही मजहब है वो दीन इस्लाम है, अल्लाह सुबहान व तआला ने दीन इस्लाम को ही पसंद किया है, اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا, अल्लाह सुबहान व तआला फरमाता है ورضيت لكم الاسلام دينا, और मैं राजी हुआ तुम्हारे लिए दीन इस्लाम से। तो जब अल्लाह सुबहान व तआला जिस दीन से राजी है उस दीन को छोड़कर किसी और दीन के ताल्लुक से हमारा ये अकीदा है कि वो भी सही है, तो ये बातिल है। इसीलिए शेख रहमतुल्लाह ने फरमाया औ सह मज़हबहुम, जो उनके मज़हब को सही माने सही कहे वो भी क्या है, वो भी काफिर है, वो भी क्या है, ये चीज़ भी क्या है, ये चीज़ भी कुफ्र है। और जो इंसान ऐसा अकीदा रखे तो ये अकीदा क्या है, बातिल है। और जो इंसान ऐसी बात कहे, शेख अब्दुर्रहमान नासिर बर्राक हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं कि उसने हकीकत में इस्लाम को समझा ही नहीं, और वह हकीकत में जो है मुसलमान कहलाने के लायक ही नहीं। फिर शेख अब्दुर्रहमान नासिर अल बर्राक हफिज़हुल्लाह ने एक बात बयान फरमाई है, आप कहते हैं कि यहाँ अभी इस ज़माने में बहुत सारे ऐसे दुआत हैं, दावत देने वाले लोग हैं जो बातिल, जिनकी दावत बातिल पर मबनी है, और वो लोग क्या कहते हैं, वो लोग ये उन लोगों का ये अकीदा कि वहदत अदियान, यानी सारे दीन जो हैं उनके अंदर वहदत है, उनके अंदर यकसानियत है, वो एक हैं। बहुत सारे दुआएत ऐसे हैं जो इस चीज़ का, जो इस चीज़ का कि सब सब दीन यकसा और बराबर हैं, ऐसे बहुत सारे दुआएत हैं। तो शेख अब्दुर्रहमान नासिर बर्राक हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे दुआएत भी बातिल पर हैं, और जो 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 लोग ऐसा कहते हैं कि इस्लाम यहूदियत नसरानियत ये सारे सही हैं, अगर इंसान किसी भी दीन को अपना ले तो कोई नुकसान नहीं है, ये दावत बातिल है और ये कुफ्र को शामिल है। क्यों? जो इंसान ऐसा अकीदा रखे वो काफिर है, इसलिए कि वो अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को जुटला रहा है। और इसकी दलील शेख हफीज़हुल्लाह ने
سورہ مائدہ آیت نمبر 17 آیت نمبر 17 کے تعلق سے 17 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مریم, یقیناً تحقیق کے کفر کیا کن لوگوں نے, جن لوگوں نے یہ کہا کہ مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہ اللہ ان اللہ کہ اللہ سبحانہ و تعالی هو المسیح ابن مریم, مریم علیہ السلام کے بیٹے ہیں, نعوذ باللہ. یعنی عیسیٰ علیہ السلام کیا ہیں؟ معبود ہیں. عیسیٰ علیہ السلام بھی الہ ہیں. تو جو انسان یہ کہے کہ یہودیت اور نصرانی مذہب بھی صحیح ہے, تو اب جو ہے وہ کافر ہو گیا. کیوں؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا فرمایا کہ جو انسان یہ عقیدہ رکھے کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی معبود ہیں, عیسیٰ علیہ السلام بھی الہ ہیں, تو اس نے کفر کیا. اور اس تعلق سے اور بھی آیتیں ہیں, سورہ مائدہ کے آیت نمبر 73 کے اندر بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بات بیان کی ہے کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, ان لوگوں نے کفر کیا جو کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان اللہ ثالث ثلاثہ, کہ اللہ سبحانہ وتعالی ثالث ثلاثہ ہیں. تو یہ عقیدہ کیا ہے؟ جو بھی دعات دعوت دینے والے, یہ جن کا یہ عقیدہ جو یہ کہتے ہیں کہ دین کے اندر وحدت اور یکسانیت ہے, یعنی سارے دین برابر ہیں, تو ان کا یہ عقیدہ کیا ہے؟ ان کا یہ عقیدہ باطل ہے, اور ایسے لوگ کفر کا شکار ہیں. اور ایک بات جو ہے شیخ عبد الرحمن ناصر البراک حفظہ اللہ نے بیان فرمائی, وہ بہت قیمتی بات ہے. یہ بات جو ہے بیان کر کے میں جو ہے درس کو ختم کرتا ہوں. شیخ عبد الرحمن ناصر البراک حفظہ اللہ فرماتے ہیں وَنُلَاحِظُ أَنَّ النَّاقِضَ الْأَوَّلْ وَالثَّانِي, ہم اس چیز کا اگر مطلب ملاحظہ کریں, دھیان دیں, تو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ پہلا ناقض, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا, اپنے درمیان اور اللہ کے درمیان غیر اللہ کو واسطہ بنا کر پکارنا, یہ دونوں چیزیں یتعلقان بشہادت اللہ الہ الا اللہ, ان دونوں چیزوں کا تعلق اس چیز سے ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. ان دونوں چیزوں کا تعلق کس سے ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. کن دونوں چیزوں کا؟ پہلے دونوں نواقض کا, اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں غیر اللہ کو شریک کرنا, اپنے اور اللہ کے درمیان غیر اللہ کو واسطہ بنا کر پکارنا, ان سے سفارش طلب کرنا, ان پر بھروسہ کرنا, ان دونوں چیزوں کا تعلق شہادت اللہ الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اس سے. اما الثالث, جہاں تک رہی تیسرے کی بات جو آج ہم پڑھے ہیں, جو کافروں کو مشرکوں کو کافر نہ کہے یا ان کے کفر میں شک کرے یا ان کے مذہب کو صحیح مانے, تو یہ جو ہے یہ دونوں چیزوں کو شامل ہے. اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اس کو بھی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالی کے سچے رسول ہیں, اس سے بھی اس کا تعلق ہے. یعنی جو تیسرا جو ہے یہ شہادتیں, تیسرے کا تعلق شہادتیں سے, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی جو ہے گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, یہ دونوں چیزوں کو شامل ہے. اور جو دونوں چیزوں اس کے اندر داخل ہیں, جبکہ جو پہلے والے دو تھے ان کا تعلق شہادت اللہ الہ الا اللہ, یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اس سے تھا. تو یہ جو چیزیں تھیں تیسرے یعنی نواقض کے تعلق سے, یہ اہم چیزیں تھیں. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان چیزوں کو صحیح طریقے سے ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ سبحانہ وتعالی ان چیزوں کا علم حاصل کرنے کے بعد ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ سبحانہ وتعالی سے ہمیں دعا کرتے ہیں, اللہم انا نسألک بأسمائک الحسنی وصفاتک العلیا, اے اللہ ہم تجھ سے تیرے پاک نام اور پاک صفات کے ذریعے سے اس چیز کا سوال کرتے ہیں کہ ان نواقض میں سے کسی بھی نواقض کو انجام دینے سے ہمیں محفوظ فرما, ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, ہمارے اسلام کی حفاظت فرما,
हमारी और हमारी ज़ुर्रियत की अहल वयाल की ईमान की तो हिफाजत फरमा। ए अल्लाह सुभान व तआला हमें अकीदे का सही इल्म नसीब फरमा। ए अल्लाह अकीदे की इल्म की हमारे दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा फरमा। ए अल्लाह हमारे मुर्दा दिलों को इल्म के लिए खोल दे। ए अल्लाह सुभान व तआला तेरे नूर के लिए खोल दे। ए अल्लाह सुभान व तआला हमारे दिलों के अंदर हमारे ज़हन व दिमाग के अंदर इल्म की मोहब्बत को भर दे। ए अल्लाह सुभान व तआला हमें जब तक इस दार फ़ानी के अंदर ज़िंदा रख, तौहीद व सुन्नत पे ज़िंदा रख, और जब हमें मौत नसीब फरमा तो हमारी ज़ुबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह का तराना जारी रख। व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। सुभानकल्लाहुम्म व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक।